अद्वितीय नाम का एक गुस्सैल बिल्ला अपनी छत पर आराम कर रहा था जब एक चिड़िया उसके सिर पर आ बैठी। उसने एक आंख खोली, पर दीवार पर टंगी एक तस्वीर ने उसका ध्यान खींचा। एक आदमी पक्की सड़क पर मोटरसाइकिल चला रहा था। एक विचार कौंध गया। अद्वितीय को एक पुराना खिलौना चेंसो और कैमरा मिल गया। अब शांति की जगह साहसिक कार्य का समय था। वह उस चिड़िया का पीछा करते हुए जंगल में पहुंचा। उसे अपने घोंसले में फोटोग्राफ करने को दिल सा गई। आखिरकार उसने उसे देखा, एक शाखा पर अपने जोड़े के साथ बैठी हुई। अद्वितीय ने चिंस